दोस्तों देखिए, रोज की तरह, रोज रात की तरह आज भी किट्टू देखिए मेरा इंतज़ार कर रही है। जैसे फैमिली में एक मेंबर का इंतज़ार करते हैं कि भी घर में पति आएगा, भाई आएगा, मम्मी पापा आएंगे, बच्चे आएंगे, ऐसे किट्टू इंतज़ार करती है कि कब मम्मी खाना खिला के आएगी और मुझसे बात करेगी। ये देखिए किट्टू मेरी बातें सुनती है, बातें समझती है। किट्टू को मैं खाना खिला करके फिर आगे जाती हूँ, क्योंकि एक बार मैंने आपको वीडियो दिखाया था जिसमें किट्टू की उन लोगों से फाइट हो गई थी, दूसरे ग्रुप वालों से। तो तब से किट्टू उधर नहीं जाती। मैं किट्टू को मना करती हूँ ना तो किट्टू वापस उधर नहीं जाती मेरे साथ। तो मैं फिर अकेले जाती हूँ। तो गोरी जाता है मेरे साथ, मैक्स जाता है, बेटी जाती है, कल्लू जाती है। तो बस किट्टू नहीं जाती। किट्टू मेरा इंतज़ार करती है। देख लीजिए किट्टू यहाँ पर गली में बैठ के मेरा इंतज़ार कर रही है इतनी रात को भी। उसको मालूम है मम्मी अभी गई है, अभी वापस आएगी। तो वो मेरी बात को समझती है। आप लोग सोचिए, समझिए इस चीज़ को कि जब भी मैं जाती हूँ बाहर, किट्टू हमेशा मेरा इंतज़ार करती है। बाकी सब बच्चे मेरे साथ होते हैं, किट्टू मेरा इंतज़ार करती कि मम्मी अभी आएगी, मम्मी अभी आएगी। तो ये किट्टू का इंतज़ार हुआ पूरा और मैं आ गई किट्टू के पास। किट्टू आओ बब्बू, किट्टू, कुक्कू आजा मेरा बच्चा आ। वो देखो उधर खेल रही है। गौरी आओ बेटे। ये गौरी है। अंधेरे में थोड़ा लाइट की यहाँ पे प्रॉब्लम है, मैं रात को वीडियो बना रही हूँ। आजा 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 आजा। देखो कैसे भाग भाग के आते हैं सब। ये गौरी आ गया, ये मेरी किट्टू आ गई। अले मेरी गुगी बची। चलो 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 भागे, हम पकड़म पकड़ाई खेलेंगे, पकड़म पकड़ाई खेलेंगे किट्टू के साथ। मेरे पैर में ना जब से मोच आई है ना तब से बहुत दर्द भी होता है। थोड़ा सा दर्द कम है, लेकिन मैं काफ़ी ज़्यादा ना खड़े रहती हूँ, खड़े रह के काम करती हूँ। किचन का काम हो गया, बाहर का काम है, जैसे बाहर जाती हूँ मार्केट, बच्चों के लिए भी सामान लेके आती हूँ, घर के लिए कुछ सामान लाना है तो लेके आती हूँ। तो इसीलिए पैर में दर्द है। अब मुझसे इतना काम नहीं होता, लेकिन मैं फिर भी जैसे तैसे इनके लिए बाहर जाती हूँ। फिर इनको खाना भी देती हूँ, सुबह से लेके रात तक सारा ही काम करती हूँ और अपनी डेली रूटीन जो है वो डेली रूटीन फॉलो करती हूँ और आप सबके लिए वीडियो बनाती हूँ। लेकिन आप सब लोग वीडियो देखते नहीं हैं, तो फिर मैं उस वीडियो को डिलीट कर देती हूँ। क्योंकि जैसे मैंने आज वीडियो बनाया रात को, अभी तो अगला दिन शुरू हो गया। आज क्या बार हो गया किट्टू? अब तो आज संडे शुरू हो गया, क्योंकि अब 1 बज गया है रात का, संडे शुरू हो गया है। तो आप लोग वीडियो नहीं देखोगे तो मैं वीडियो डिलीट कर दूँगी। अभी मैं इधर बर्तनों में पानी भी भरूंगी और मैं यहीं पर ही अब वीडियो कर रही हूँ बंद। और मैं अपलोड करूँगी सुबह सुबह, मैं ये वीडियो अपलोड कर दूँगी। क्योंकि रात को तो आप सब लोग सो जाते हैं, तो आप सब लोग रात को देखते नहीं हो, आप लोग दिन में देखते हो। दिन में भी अगर मान लीजिए मेरे एक वीडियो को 20 जनों ने देखा, तो 20 में से सिर्फ एक ही बंदा लाइक करता है। अब मालूम नहीं है वो कौन है जो मेरे वीडियो को लाइक करता है। तो अब देखते हैं क्या होता है मेरे साथ। मैं या तो चैनल ही छोड़ दूँगी, क्या करूँगी। वीडियो बनाऊँगी, शॉर्ट्स बनाती, वीडियो बनाती, लेकिन आप लोग देखते नहीं हो। आप लोग नहीं देखोगे तो कोई फ़ायदा नहीं वीडियो बनाने का, ये मैंने आपको पहले भी कहा था। तो अब मैं जा रही हूँ घर और उस बर्तन में पानी भी भर दूँगी, क्योंकि उनको रात को प्यास लगेगी, और वीडियो सुबह अपलोड कर दूँगी। थैंक यू। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना। थैंक यू।